हेलो गाइस, वेलकम टू क्रैक एम यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज आम डिस्कसन करिबा डेली करंट अफेयर एमसीक्यू ऑफ 2 जुलाई 2021। तो फ्रेंड्स, जदि आपण मन को हम करंट अफेयर सीरीज भल लगुची ताले निश्चित भाव में वीडियो को लाइक करंतु, शेयर करंतु, आम चैनल को सब्सक्राइब करंतु। तबे चलन देखिबा आज कौन सब क्वेश्चंस रहिची। आज फर्स्ट क्वेश्चन होची हु हैज बीन अपॉइंटेड एज स्पेशल डायरेक्टर ऑफ सीबीआई। तो सीबीआई रा स्पेशल डायरेक्टर भाबे रिसेंटली का अपॉइंट कराई। तो मन रखिए सीबीआई रा सबठार हाईएस्ट पोस्ट जोटा होची डायरेक्टर पोस्ट होची सबठार हाईएस्ट, आ सेकंड हाईएस्ट पोस्ट होची स्पेशल डायरेक्टर पोस्ट। तो से पोस्ट रे का अपॉइंट कराई रिसेंटली। तो मन रखिए प्रवीण सिन्हा। तो यह होचन प्रवीण सिन्हा। तो आंको रिसेंटली स्पेशल डायरेक्टर ऑफ सीबीआई भाबे अपॉइंट कराई जाईची। तो आंको पूर्वरु जे थिले राकेश आस्थाना थिले, सी भी रिसेंटली रिटायर्ड हो गले। तो तांको जगह रे पदवीटा खाली पड़ता। तो रिसेंटली प्रवीण सिन्हा को अपॉइंट कराई स्पेशल डायरेक्टर भाबे। आ किछि दिन पूर्व ही मन रखिए सुबोध कुमार जायसवाल जे कि महाराष्ट्र जन आईपीएस ऑफिसर थिले। तो तांको आर सीबीआई रो डायरेक्टर बा सीबीआई रो चीफ भाबे अपॉइंट कराई जायतिला प्रवीण सुबोध कुमार जायसवाल को। ता सहित मन रखिए रंजीत सिन्हा बहुत इंपोर्टेंट रहिबो। ये थिले पूर्वतन सीबीआई रो चीफ जे कि 2012 रु 2014 जाय थिले। तो तांकर रिसेंटली मृत्युवरण हो जायतिला रंजीत सिन्हा। सीबीआई अछि हमर दिल्ली रे। हु बेग्ड कुवेम्पु राष्ट्रीय पुरस्कार। तो कुवेम्पु राष्ट्रीय पुरस्कार एटा मुख्यतः जने कन्नाडा पोएट, तांका नाम होछि कुवेम्पु। तो तांका नाम रे एटा राष्ट्रीय पुरस्कार दिया है। सी कन्नाडार पूरा फेमस पोएट थिले जे कि फर्स्ट कन्नाडा पोएट थिले जनपथ अवार्ड जितियारे। तो तांका नाम रे जो कुवेम्पु राष्ट्रीय पुरस्कार कराई रिसेंटली। ए पुरस्कार क्या दिया है। तो मन रखिए यहाँ रिसेंटली दिखाई राजेंद्र कुमार पांडा। ये होचंदी राजेंद्र कुमार पांडा जे कि जने ओडिया जने कवि। तो ओडिया को एवं दिखाई कुवेम्पु राष्ट्रीय अवार्ड तांका लिटरेचर पाई। ता सहित पूर्व आंकु गंगाधर नेशनल अवार्ड मध्य दिया 2010 रे, साहित्य एकाडेमी अवार्ड 1985 रे। आ ओडिशा रे जो संबलपुर यूनिवर्सिटी अच्छे सी आंकु डॉक्टर ऑफ लेटर्स में सम्मानित करथिला। तो मन रखिए राजेंद्र किशोर पंडा जी की ओडिया जने कवि तांकर जो लिखुचन जो पोएट्री मुख्यतः मॉडर्न पोएट्री बेसी लिखुचन ओडियार। तो तांको एबे कुवेम्पु राष्ट्रीय पुरस्कार दिखाई। ओडिशा रे सीएम नवीन पट्टनायक, गवर्नर होचन गणेशी लाल। ता सहित इंपोर्टेंट एटा रहइबो शरण कुमार लिम्बाले जे कि जने मराठार नोवेल राइटर हम कहि परिया। आंको मिलिछि सरस्वती सम्मान मिलिछि आंको एबे रिसेंटली ही मिलिछि। तो जोड़ा सरस्वती सम्मान आंको एबे मिलिछि मन रखिबे शरण कुमार लिम्बाले को। आ सरस्वती सम्मान एटा बहुत इंपोर्टेंट सम्मान। ए वर्ष होछि 30th एडिशन जेटा मिलथिला आंको। आ एटा दउछि कि ना बिरला फाउंडेशन दउछि। आरे 15 लाख कैश प्राइज मिलछि सरस्वती सम्मान रे। ता सहित कुवेम्पु जो राष्ट्रीय पुरस्कार अछि एटा रे मिलछि 5 लाख कैश प्राइज। Which Indian origin American become the youngest ever chess grandmaster in the world। तो वर्ल्ड रे सबुठारु यंगेस्ट चेस ग्रैंडमास्टर किए आइछि। तो मन रखिए ना होछि अभिमन्यु मिश्र जे कि जने इंडियन ओरिजिन अमेरिकन छे। तो ये जीति आइछन्ती 12 वर्ष 4 मंथ 25 दिन रे एतिकी एज रे ये जीति आइछन्ती ग्रैंडमास्टर। सेति पे ये आइछन्ती वर्ल्ड रो पूरा यंगेस्ट। आंको पूर्व रिकॉर्डटा थिला सर्जिए केर्जाकिन जे कि रूसिया रे थिले। तो तांको ना रे रिकॉर्डटा थिला। तो एबे अभिमन्यु मिश्रा ही आइछन्ती वर्ल्ड रो सबुठारु यंगेस्ट चेस ग्रैंडमास्टर। तो मन रखिए बहुत इंपोर्टेंट रहिबो। ता सहित अन्य गुडी ऑप्शन मध्ये रिकॉल करदबा। देखंतु अर्जुन कल्याण जे कि होचन्ती ए वर्षर 68th ग्रैंडमास्टर ऑफ इंडिया जे होचन्ती हमर तमिलनाडु चेन्नई के बिलोंग करचन्ती। ता सहित लियोन मेंडोका आंको पूर्वरु ही जनवरी मंथ एटा 67th ग्रैंडमास्टर ये लियोन मेंडोका जे कि गोवा रो। जी गुकेश ये मध्य चेन्नई रो ये हिचन्ती हमर 66th ग्रैंडमास्टर। तो तीन जगह सीरियली बैक टू बैक मन रखिबे। What is the rank of India in global startup ecosystem index। तो स्टार्टअप जो कंपनी आजिकल डेवलप हो चारिआडे। तो से स्टार्टअप रो क्वालिटी कौन आमर केते स्टार्टअप रही एनवायरनमेंट केमिति रही इंडिया रे। तो ताकू नहीं कि इंडेक्सटा बाहर कराई। एटा स्टार्टअप ब्लिंक बोली गोटे वर्ल्ड रो सबुठारु माने बड़ स्टार्टअप जो अछि सेटा को काढी 100टा कंट्री को नहीं इंडेक्सटा काढाई। तो यार इंडिया रो रैंक होची मन रखिबे 20। इंडिया रैंक होची यार 20 रैंक। अरे टॉप किए तो यूएसए
सेकेंड रे अछि यूके, तापर इज्राएल, कनाडा, जर्मनी। पूर्व वर्ष मध्य माने टॉप 5 रे थिले, ए वर्ष मध्य टॉप 5 रे अछंती। आ पूर्व वर्ष इंडिया रैंक थिला 23, तो ए वर्ष से बेटर करछि टिके 23 रैंक को बोली आछि। ता सहित मन रखिबे टोटाल 1000टा सीट रे जो इंजेक्शन बा एटा तो बाहर छि हमर 100 कंट्री को नेगिरी, ता सहित 1000 सिटी 1000टा सिटी की नहीं मध्य इंडेक्स टा कढाई छि। तो जायरी इंडिया रो टोटाल 43 सिटी से 1000टा सिटी भीतर अच्छी। आउ सिटी भी जदि सिटी भाव में देखा ताले सबुठार टॉप रे अच्छी इंडिया रो बेंगलुरु जे 10th पोजीशन रे अच्छी। बेंगलुरु अच्छी 10th पोजीशन रे सिटी हिसाब रे 1000 सिटी रे। आ 14th रे अच्छी दिल्ली अच्छी 14th रे एकरे, ता सहित 16 रे अच्छी मुंबई। तो मन रखिबे बहुत इंपोर्टेंट रहिबो। ता सहित बेंगलुरु रिसेंटली हमर जो इंडिया रे इज ऑफ लिविंग इंडेक्स बाहर थिला तारे सबुठु टॉप हेतिला बेंगलुरु। रिसेंटली इंडियास ओल्डेस्ट रनिंग न्यूज़पेपर मुंबई समाचार, तो तार ए रिसेंटली 200 वर्ष पूर्ण होला ए जुलाई 1 रे। तो एटा प्रथमे पब्लिश केबे हितला, आरंभ केबे हितला देखि परथे, एटा हला मुंबई समाचार बिल्डिंग डारे। तो एटा प्रथमे पब्लिश हेतला 1822। तो 1882 मसीह एटा फर्स्ट न्यूज़पेपर पब्लिश हेतला मुंबई समाचार। तो एटा को मध्य कहउची मुंबई ना समाचार, जोड़ा कि गुजराती भाषा रे आसुची। एटार फाउंडर थिले जने पारसी स्कॉलर फार्दुनजी मुर्जावन। फार्दुनजी मुर्जावन थिले आरो फाउंडर हमर मुंबई समाचार रो रिसेंटली जारे कि 200 वर्ष पूर्ण होला। तो एटा कहि परिया इंडिया रो सबठार ओल्डेस्ट रनिंग न्यूज़पेपर वर्तमान में होची मुंबई समाचार। Who has inaugurated SDRF Fast Battalion's 24/7 mental health helpline सुकोन। तो सुकोन SDRF होची स्टेट डाइजेस्टर जो रिजर्व मैनेजमेंट फोर्स रोची, स्टेट डाइजेस्टर फोर्स रोची। तो सेमानक पई गोटे बासी जो बाटालियन मानक पई गोटे सुकोन नामक गोटे हेल्पलाइन जारी कराई, जेटा कि 24/7 चलिबो। तो एटा को रिसेंटली इनागुरेट किए करचंती सुकोन को। तो मन रखिए अरुण कुमार मेहता, ये जे कि होचंती हमर जम्मू काश्मीर रो चीफ सेक्रेटरी अच्छे, जम्मू काश्मीर रो चीफ सेक्रेटरी। सेटा को रिसेंटली इनागुरेट करचंती काश्मीर रे, जोटा कि तांको स्टेट रो हेडक्वार्टर SDRF रो। तो से हेल्पलाइन नंबर टा होची 180018071559। एटा को लॉन्च करचन इनिशिएटिव टा को जॉइंटली SDRF फर्स्ट बैटालियन काश्मीर, ता सहित मिशन यूथ ऑफ जम्मू काश्मीर टूरिस्ट डिपार्टमेंट समस्ते मिसिकरी एटा को लॉन्च करचंदी सुकोन हेल्पलाइन। तो मन रखिबे सुकोन हेल्पलाइन नंबर फर्स्ट तो जम्मू काश्मीर रे लॉन्च हेची, एटा को लॉन्च करथिले अरुण कुमार मेहता, जे कि सेटर चीफ सेक्रेटरी अछंती। ता सहित मन रखिबे जम्मू काश्मीर रे लेफ्टिनेंट जनरल अछंती मनोज सिन्हा। आरके माथुर होचंती लद्दाख रो लेफ्टिनेंट जनरल। आ प्रफुल्ल पटेल ये होचंती लाक्षाद्वीप डायमंड ड्यू दादरा नगर हवेली सब जगह से एडमिनिस्ट्रेटर अछंती प्रफुल्ल पटेल। आ मेनली लाक्षाद्वीप रो मन रखिबे। इन व्हिच स्टेट और यूनिटरी हौसला इंस्पायरिंग हेयर ग्रोथ। तो हौसला इंस्पायरिंग हेयर ग्रोथ ये प्रोग्राम टा रिसेंटली क्यों स्टेट बाय यूनियन टेरिटरी लॉन्च हेची। तो मन रखिबे एटा रिसेंटली लॉन्च हेची जम्मू काश्मीर रे ही लॉन्च हेची। एटा को लॉन्च किए करचंती ना जम्मू काश्मीर रे जे लेफ्टिनेंट जनरल अछंती मनोज सिन्हा। तो सी एटा को लॉन्च करचंती एक कैंपेन टा को बाय प्रोग्राम टा को। तो हौसला इंस्पायरिंग हेयर ग्रोथ रे कोन हम जति भी तार वुमेन मान अछंती समान को सब एंटरप्रेन्योर बा बा से मान जे चाहउछंती बिजनेस करिया को, तो समान को एरी इंस्पिरेशन दिया हो गवर्नमेंट तरफ। ता सहित मन रखिबे उत्तराखंड गवर्नमेंट मध्य रिसेंटली उत्तराखंड जो पुलिस थिला से मिशन हौसला से लॉन्च करथिला। मिशन हौसला कोविड-19 काल रे लोकमानकर हौसला बढ़िया पे एटा लॉन्च करथिला उत्तराखंड। आ दिल्ली रे से गवर्नमेंट रिसेंटली लॉन्च करथिले जहां वोट वहां वैक्सीनेशन प्रोग्राम। आ महाराष्ट्र गवर्नमेंट लॉन्च करची कोरोना फ्री विलेज कैंपेन लॉन्च करथिला महाराष्ट्र गवर्नमेंट। Which documentary film won at Toronto International Women Film Festival। तो टोरंटो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल रे क्यों इंडियन जो डॉक्यूमेंटरी फिल्म अच्छी ताकू बेस्ट फिल्म अवार्ड मिलता। गोटे डॉक्यूमेंटरी गोटे फिल्मटा अर्थात डॉक्यूमेंटरी कैटेगरी रे सबठारु बेस्ट फिल्म रो बेस्ट मान कहि एटा जो बायोग्राफी डॉक्यूमेंटटा। तो एटा का बायोग्राफी, तो एटा हमर शंकर महादेवन जे देखि सिंगर जने शंकर महादेवन तांकर बायोग्राफी होची एटा गोटे डॉक्यूमेंटरी। तो डॉक्यूमेंटरी क्षेत्र में सबठारु बेस्ट फिल्म मिलची डिकोडिंग शंकर।
तो जोड़ा हूँ बायोग्राफी ऑफ शंकर महादेवन आंकर लाइफ विषय लिखाई म्यूजिक सहित फैमिली कुकिंग रो जो गोटे हैबिट अच्छी तो ये सब जगह भितर केमती एडजस्ट कर सी स्टारडम जो मिली ता विषय बहीटा लिखिं तो यहाँ लिखिं मुख्यतः दीप्ति पिल्लाई ये होती दीप्ति पिल्लाई तो आंके ये फिल्म टाक तैयारी कर डॉक्यूमेंटरी फिल्म टाक आ फिल्म टोटल 52 मिनट्स तो ये डिकोडिंग शंकर पे फिल्म टाक बेस्ट डॉक्यूमेंटरी फिल्म मिली इंटरनेशनल वुमेन फिल्म फेस्टिवल टोरंटो रे सहित मन कि वाटर ब्यूरियल जोटा कि हूँ आम अरुणाचल प्रदेश गोटे फिल्मटा यहाँ 67 नेशनल फिल्म फेस्टिवल रे बेस्ट फिल्म अवार्ड मिलता माने जो आम नेचुरल कंजर्वेशन क्षेत्र में एनवायरनमेंट कंजर्वेशन क्षेत्र में राहागिर द वाफेयर्स तो यहाँ रिसेंटली गोटे हिंदी फिल्मटा जोटा कि जार चीफ जी एक्ट्रेस थे पूरा तार रोल पूरा जिला ना हूँ तिलोत्तमा सोमे तो तांकु मिलता बेस्ट एक्टर अवार्ड यूके एशियन फिल्म फेस्टिवल रे तिलोत्तमा सोमे को मिलता बेस्ट एक्ट्रेस अवार्डटा राहागिर द वेफेयर्स आ हैप्पी बर्थडे हूँ अनुपम खेरंकर बेस्ट एक्टर अवार्ड मिलता इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल रे रिसेंटली राज कौशल पासड अवे हुआ जी तो राज कौशल जहाँ रिसेंटली मृत्युवरण हो तो ये थे जन डायरेक्टर आउ प्रोड्यूसर हिंदी सिनेमा बॉलीवुड रो जन डायरेक्टर प्रोड्यूसर थे अंकर लास्ट हूँ गोटे फिल्मटे थी आंथोनी हेकन तो ये फिल्मटा तार लास्ट फिल्म जहाँकि संजय दत्त और अरशद वारसी एक्टिंग करते तो तापर लास्ट फिल्म और रिसेंटली मृत्युवरण हो राज कौशल Which country topped in ITU's Global Cyber Security Index 2021 तो ITU माने इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनिट्स यहाँ को रिलीज करछि तेणु ता ना अनुसार ITU's ग्लोबल साइबर सिक्यूरिटी इंडेक्स तो साइबर सिक्यूरिटी केतिकी सब जो आम प्लाटफर्म अच्छी सिक्यूरिटी फ्रॉड आजकल बेसी हो साइबर सिक्यूरिटी अटैक बेसी हो तो ताकू नहीं कंट्री मान को रैंक कराई किए केते तापई सतर्क होगी तो से सबुठारु टॉप किए करछि तो एथिरे सबुठारु टॉप होइछि मन रखिबे यूएसए सबुठारु टॉप होइछि आ इंडिया रे रैंक केते अछि 10th अर्थात टॉप 10 रे इंडिया रहिछि ता सहित सेकंड रे अछि यूके और साउथ अरेबिया जॉइंटली सेकंड रे अछंती थर्ड रे अछि इस्टोनिया कंट्री ता एटा होछि वर्ष 4th एडिशन साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स रा 194 कंट्री को नै टोटल बाहर कराइछि एटा को रिलीज करछि इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन जरा हेडक्वार्टर अछि जेनेवा रे फाउंडेड होइछि 1895 ईयर रे व्हिच डे इज सेलिब्रेटेड एज नेशनल डॉक्टर डे सर एटा भूल होइछि टी एटा तो हबो जुलाई 1 रे हम केउ डे को सब सेलिब्रेट करछे तो आर आंसर ऑफ ऑल ऑफ द अबव अर्थ हम सेलिब्रेट करछे नेशनल डॉक्टर डे रे भी सेलिब्रेट करा होची नेशनल चार्टर्ड अकाउंट्स डे रे भी सेलिब्रेट करा होची और जीएसटी डे रे भी सेलिब्रेट करा जोटा बहुत इंपोर्टेंट रहइबो जुलाई 1 को हम जीएसटी डे रे भी सेलिब्रेट करछे कारण 2017 जुलाई 1 रे हमर जीएसटी आरंभ होइतिला गुड्स एंड सर्विस टैक्स तो सेटा पई हम एवरी ईयर एटा को सेलिब्रेट करा होची ए वर्ष होची यार 4th एडिशन 4th ईयर होची जीएसटी रो और नेशनल चार्टर्ड अकाउंट मान जानथि हमर जति भी सब कंट्री रो पूरा जति सब जो ऑडिट होची फाइनेंशियल ऑडिट तारे चार्टर्ड अकाउंट मानकर जो भूमिका रहउची सेथि पे डेटा सेलिब्रेट होची और नेशनल डॉक्टर डे एबे तो बहुत इंपोर्टेंट एटा मुख्यतः सेलिब्रेट होची नेशनल डॉक्टर्स डे बार्थ एनिवर्सरी ऑफ सेकंड सीएम ऑफ बंगाल वेस्ट बंगाल सेकंड सीएम जे थिले विधान चंद्र रॉय तांकर बार्थ एनिवर्सरी बा बार्थ डे थिला जुलाई 1 1882 रे ता सहित तांकर जो मृत्यु होइतिला सेटा मध्ये जुलाई 1 1962 रे होइतिला तो से जुलाई 1 ही प्रति वर्ष आम नेशनल डॉक्टर्स डे रूप सेलिब्रेट करछे डॉक्टर मान को कमेमोरेट करिया पे बा तांको ऑनर करिया पे सम्मानित करिया पे तो फ्रेंड्स आज पे एतिकी पुणी देखा आगामी वीडियो रे जदि आपण मन को वीडियोटी भल लागिला निश्चित भाव लाइक करंतु शेयर करंतु और चैनल को सब्सक्राइब करंतु कोनोसी भी क्वेश्चन रिलेटेड जदि किछि डाउट अछि त निश्चित भाव रे कमेंट बॉक्स रे कमेंट करंतु ता सहित आपण मन को गोटे होमवर्क हो जे जीएसटी परीक्षा रे बहुत क्वेश्चन अछि जे जीएसटी टा केउ प्रकार टैक्स कॉर्पोरेट टैक्स डायरेक्ट टैक्स ना इनडायरेक्ट टैक्स ता कमेंट सेक्शन रे निश्चित भाव रे जणांतु।